सारे ज्वाइन करो। सत श्री अकाल, नमस्कार। काफ़ी जने पहुँच चुके, जल्दी सारे पहुँचो जी। हाँ जी, फर्स्ट क्वेश्चन दे वल वधिए। काफ़ी जने ऑलरेडी 6-7 जने पहुँच चुके जी। आई थिंक कोई नेटवर्क दी प्रॉब्लम वगैरह है, इस करके मैसेज वगैरह नहीं आ रहे। की गल है जी, रिप्लाई किसी का शो नहीं हो रहा। नमस्कार, सत श्री अकाल जी। हाँ जी, हुण देखो जी, क्लास शुरू होई जा नहीं। करो जी कन्फर्म कि हुण ओके चल रही है या नहीं। सब ओके है जी। चलो जी, फिर शुरू करिए जी। वधिए जी पहले क्वेश्चन दे वल। हाँ जी, अपना संडे टू संडे जिहड़ा टॉपिक चल रहा है नावलकार, ठीक है जी। ओके जी, सो अज अपना आखिरी नावलकार निरंजन तस्नीम ਜਿਹੜਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਚਲੋ ਜੀ, ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਜਦ ਤੋਂ ਯੂਟਿਊਬ ਨੇ ਅਪਡੇਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਹ ਸ਼ੋਰਟ ਵਾਲਾ ਆਪਸ਼ਨ, ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਬਸ ਨਾ ਜੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਨਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਜਾਂਦੀ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਸਭ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦੁਬਾਰਾ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਕੇ ਚੈਨਲ, ਸੋਰੀ, ਜਿਹੜਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਟੱਚ ਕਰਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਹੁਣ ਟੱਚ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਆਲ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਦੇਵੇਗਾ, ਉਹ ਕਰ ਲਿਆ ਜੇ। ਬਟ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੀਤਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਆਪਸ਼ਨ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਹੋਰ ਆਪਸ਼ਨ ਦੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਮੇ ਬੀ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਰੀਜ਼ਨ ਹੋਵੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਨਾ ਆਉਣ ਦਾ। ਚਲੋ ਜੀ, ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਪਹਿਲਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ ਜੀ, ਨਿਰੰਜਣ ਤਸਨੀਮ ਦਾ ਜੀਵਨ ਕਾਲ ਦੱਸੋ। ਏ ਆਪਸ਼ਨ 1919-2018, ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ 1919-2019, ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ 1929-2018, ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ 1929-2019। ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਦੇ ਵੱਲ ਸਾਰੇ ਜਾ ਰਹੇ ਜੀ। 1929-2019 ਨਿਰੰਜਣ ਤਸਨੀਮ ਦਾ ਜੀਵਨ ਕਾਲ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਕਰੈਕਟ ਹੈ ਜੀ ਸਭ ਦਾ। ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 2 ਦੇ ਵੱਲ ਵੱਧਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 2 ਹੈ ਜੀ, ਹਾਂਜੀ, ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਵਿਖੇ ਹੋਇਆ। ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 2 ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਨਿਰੰਜਣ ਤਸਨੀਮ 'ਤੇ ਕਿਸ ਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਸੀ? ਏ ਆਪਸ਼ਨ ਪੂਰਨ ਸਿੰਘ, ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਮਹਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਕੇਸਰ, ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਈਸ਼ਵਰ ਚਿੱਤਰਕਾਰ, ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਉਪਰੋਕਤ ਸਾਰੇ। ਕਰੋ ਜੀ ਆਂਸਰ ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 2 ਦੇ ਲਈ। 2 ਦੇ ਲਈ ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਮੈਂਡੀ ਜੀ, ਖੁਸ਼ੀ ਜੀ, ਵੀਰਪਾਲ ਜੀ ਦਾ ਸੀ ਆ ਰਿਹਾ, ਬਾਕੀ ਸਭ ਦਾ ਡੀ ਆਂਸਰ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਬਿਲਕੁਲ ਕਰੈਕਟ ਆ। ਜੇਕਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੇਰੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਈਸ਼ਵਰ ਚਿੱਤਰਕਾਰ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਸ਼ਨ ਜੇ ਆਉਣਗੀਆਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡੀ ਆਂਸਰ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 3 ਦੇ ਵੱਲ ਵੱਧਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਈਵਨਿੰਗ ਜੀ। ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 3 ਹੈ ਜੀ, ਨਿਰੰਜਣ ਤਸਨੀਮ ਨੇ ਲਿਖਣ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਿਸ ਭਾਸ਼ਾ ਤੋਂ ਕੀਤੀ? ਏ ਆਪਸ਼ਨ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ, ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹਿੰਦੀ, ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਉਰਦੂ, ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬੀ। ਕਰੋ ਜੀ ਆਂਸਰ ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 3 ਦੇ ਲਈ। ਗੁੱਡ ਈਵਨਿੰਗ ਜੀ। ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਮੋਸਟਲੀ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ ਰਾਜਪਾਲ ਜੀ, ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ। ਹੁਣ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ 2 ਨੰਬਰ ਲਈ ਜਾਂ 3 ਲਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈਆਂ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਪਿੱਛੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆਂਸਰ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ ਸਭ ਦਾ, ਉਰਦੂ। ਬਿਲਕੁਲ ਕਰੈਕਟ ਹੈ ਜੀ, ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਉਰਦੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਣ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਨਿਰੰਜਣ ਤਸਨੀਮ ਨੇ। ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 4 ਦੇ ਵੱਲ ਵੱਧਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਉਰਦੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਾਣੀਆਂ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ, ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 4। ਹਾਂਜੀ, ਮੁਸਲਿਮ। ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 4, ਤਲਾਸ਼ ਕੋਈ ਸਦੀਵੀਂ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਨ ਸਾਲ ਦੱਸੋ। ਏ ਆਪਸ਼ਨ 1981, ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ 1993, ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ 2000 ਅਤੇ ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ 2002। 4 ਦਾ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਸਭ ਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ 4 ਦੇ ਲਈ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ। ਰਿਤੂ ਜੀ ਏ ਆਪਸ਼ਨ ਪਰ ਕੁਰੈਕਟ ਆਪਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਕੁਰੈਕਟ ਹੈ ਜੀ, ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ 2000। ਸਾਲ 2000 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਿਤ ਹੋਇਆ ਤਲਾਸ਼ ਕੋਈ ਸਦੀਵੀਂ। ਹਾਂਜੀ, ਆਖਰੀ ਨਾਵਲ ਮਨਜੀਤ ਜੀ
4 10 सी ऑप्शन ठीक है जी अनूप जी पोली जी ठीक है जी। बाकी नोट करो जी क्वेश्चन नंबर 5 किस दे प्रभाव हेठ आ के आपने पंजाबी विच लिखना शुरू किया जी। ए ऑप्शन पूरन सिंह बी ऑप्शन महेंद्र सिंह केसर सी ऑप्शन ईश्वर चित्रकार डी ऑप्शन उपरोक्त सारे। किस दे प्रभाव हेठ आ के आपने पंजाबी दे विच लिखना शुरू किया आंसर सी आ रहा जी शब्द मेहंदी जी ए ऑप्शन 5 नंबर दे लई कर रहे ने ते नीलू जी ए ऑप्शन कर बाकी सारे सी ऑप्शन ईश्वर चित्रकार पूनम जी का ए आ रहा जी। ओके जी चलो पहुँचता गया लेट लपेट ही सही। हाँ जी 5 नंबर लई प्रभाव किस दे प्रभाव विच आ के पंजाबी विच लिखना शुरू किया जी ईश्वर चित्रकार। क्वेश्चन नंबर 6 दे वल वधदे हां जी नैटवर्क प्रॉब्लम तो हर जगह जी। क्वेश्चन नंबर 6 राजविंदर जी इधर अपने तो बहुत ही ज़्यादा जी। क्वेश्चन नंबर 6 16 शिंगार ते लेखा जोखा है कहानी संग्रह काव्य संग्रह नावल नाटक। बस फिर नोटिफिकेशन तो वही है कि नेटवर्क नहीं आ रहा जिस करके नोटिफिकेशन भी नहीं प्रॉपरली पहुँच रहे हैं। हाँ लॉकडाउन पिछला जो होया उस तो बाद तो बस नेटवर्क की तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है और सारे होनी पहुँचे जी। ए ऑप्शन आंसर आ रहा कहानी संग्रह। हाँ जी 16 शिंगार ते लेखा जोखा कहानी संग्रह चूज कर रहे हैं जी सारे बिल्कुल करेक्ट है जी सारे ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 7 दे वल वधदे जी 7 नंबर जी एक होर नवा साल का प्रकाशन साल दसो। ए ऑप्शन 1974 बी ऑप्शन 1981 सी ऑप्शन 1993 डी ऑप्शन 2000। एक होर नवा साल का प्रकाशन साल दसो जी ए ऑप्शन पिछले लिए ठीक है जी शैली जी सी ऑप्शन वीरपाल जी हरजिंदर जी राजपाल जी सब का ए ऑप्शन बाकी हाँ जी 9th क्लास विच है जी ए ऑप्शन आंसर आ रहे जी शैली जी दसी जा रहे बाकी सारे लगभग ए ऑप्शन दे वल जा रहे ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है जी 1974 दे विच जी। क्वेश्चन नंबर 8 दे वल वधदे हां जी क्वेश्चन नंबर 8 है जी नरिंजन तस्नीम ने किस श्रेणी दे लोगों दे जीवन नू अपने नावलों विच चित्रिया है। ए ऑप्शन नीवी बी ऑप्शन मध सी ऑप्शन अमीर डी ऑप्शन इन्हां विचों कोई भी नहीं। किस श्रेणी के लोगों के जीवन में अपने नावलों के चित्रिया है बी ऑप्शन सारे का आंसर आ रहा है जी 8 नंबर के लिए मध श्रेणी के लोगों बिल्कुल जी बिल्कुल करेक्ट है जी मध श्रेणी के लोगों की गल की है नावलों के। क्वेश्चन नंबर 9 ठीक है जी क्वेश्चन नंबर 9 है जी नरिंजन तस्नीम का पहला नावल केड़ा सी। ए ऑप्शन गवाचे अर्थ बी ऑप्शन परछावें सी ऑप्शन कसक डी ऑप्शन रेत चल। न्यूज़पेपर भी करवा देंगे जी हौली हौली सारा कुछ हो जूगा जी 1966 बी ऑप्शन परछावें बिल्कुल जी परछावें बिल्कुल सही है 1966। क्वेश्चन नंबर 10 नंबर है जी नरिंजन तस्नीम की आलोचना पुस्तक नहीं है इन्हां दे विचों केड़ी नरिंजन तस्नीम की आलोचना पुस्तक नहीं है। ए ऑप्शन पंजाबी नावल का आलोचनात्मक अध्ययन बी ऑप्शन पंजाबी नावल का मुहांदरा सी ऑप्शन नावल कला ते मेरा अनुभव डी ऑप्शन मेरी नावल कला। इन्हां दे विचों चूज़ करना है कि केड़ी पुस्तक नहीं है जी जी डी ऑप्शन खुशी जी आगम जी पूनम जी का सी ऑप्शन आ रहा जी हरजिंदर जी सी ऑप्शन बाकी लगभग डी ऑप्शन दे वल जा रहे डी ऑप्शन बिल्कुल सही है जी सब दा मेरी नावल कला ये किसी का भी है नहीं बस एवं मैं आपके कोलो ही लिख दिता सी जी। क्वेश्चन नंबर 11 क्वेश्चन नंबर 11 जी नरिंजन तस्नीम की किस रचना नूं साहित्य अकादमी अवार्ड मिलिया। ए ऑप्शन गवाचे अर्थ बी ऑप्शन जुगां तो पार सी ऑप्शन रेत छल डी ऑप्शन तलाश कोई सदीवी शोक वर्क कसक है जी
कोई गल नहीं, सारे क्वेश्चन आने वाले आ, सारे क्लियर हो जाने जी। 1999 ए ऑप्शन आंसर आ रहा, गवाचे अर्थ अवार्ड मिले 1999 दे विच। हाँ जी ए ऑप्शन बिल्कुल सही है जी, 1999 दे विच अवार्ड मिले साहित कवि। क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12 है जी, नरिंजन तस्नीम का आखिरी नावल केड़ा सी। देखो पिछे मैं आंसर कर गया सी, देखते हैं किन्ने नू क्लीयर होया किन्ने नहीं। ए ऑप्शन गवाचे अर्थ, बी ऑप्शन जुगां तो पर, सी ऑप्शन रेतशल, डी ऑप्शन तलाश कोई सदीवी। 12 नंबर दे लई डी ऑप्शन शैली जी, गुरप्रीत जी, खुशी जी, सुखजीत जी, ठीक है जी सब दा, शैली जी, रिंपी जी, मनजीत जी, सुमन जी, नीलू जी, सुंदरा जी। ओके जी डी ऑप्शन 2000 पिछे ईयर पूछा गया सी। क्वेश्चन नंबर 13, आईने दे रूबरू दी विधा की है। ए ऑप्शन कहानी, बी ऑप्शन नावल, सी ऑप्शन स्वै जीवनी, ते डी ऑप्शन आलोचना। करो जी आंसर क्वेश्चन नंबर 13 दे लई, आईने दे रूबरू विधा चूज करनी है जी। 13 दा सी ऑप्शन स्वै जीवनी, डी ऑप्शन सी ऑप्शन मोस्टली आंसर आ रहा, परमजीत जी डी ऑप्शन दे वल जा रहे, बाकी सारे लगभग सी ऑप्शन स्वै जीवनी बिल्कुल सही ऑप्शन, आईने दे रूबरू स्वै जीवनी है। क्वेश्चन नंबर 14, रामिंदर जसबीर सिंह, सॉरी रामिंदर जसबीर किस नावल दे पात्र हैं। ए ऑप्शन रेतशल, बी ऑप्शन परछावें, सी ऑप्शन कसक, डी ऑप्शन गवाचे अर्थ। असल दे विच इस तरह के क्वेश्चन होर ज़्यादा टफ हो जाते हैं जिहड़े कि पूछे जाते करैक्ट वगैरह। सी ऑप्शन शैली जी, मनजीत जी का बी, लगभग सी ऑप्शन शब्द आ रहा रमिंदर जी। अच्छा जी रमिंदर ये करैक्टर भी है, तो इतने कैंडीडेट भी ने, ऐसे ना दे लगभग सेम ही है नाम। करो जी आंसर, मोस्टली बी ते सी आंसर आ रहे हैं जी, पर बी ऑप्शन बिल्कुल करैक्ट है जी। रमिंदर जी ने अपना मतलब कि जे माड़ा मोटा पढ़िया भी हो गया ना एक बार कभी भी, तो आटोमैटिकली याद आ जाएगा वो, तो जिमें मेरी डेट ऑफ बर्थ का ईयर मैनू किसी का अवार्ड वगैरह मिले तो बड़ी छेती याद आ जाता। क्वेश्चन नंबर 15 के वल वधदे हां जी, क्वेश्चन नंबर 15 है जी, नरिंजन तस्नीम नू पंजाबी साहित्य रत्न अवार्ड कदों मिलिया। 1999, 2001, 2003, 2015। करो जी आंसर क्वेश्चन नंबर 15 के लिए, कदों मिलिया जी साहित्य रत्न अवार्ड। सी ऑप्शन मोस्टली रितू जी का, डी ऑप्शन हरजिंदर जी, खुशी जी, डी ऑप्शन हरजिंदर जी, सी ऑप्शन। दो दो सेम नेम वाले कैंडिडेट्स ने, मोस्टली 14 के लिए, सॉरी 15 के लिए डी ऑप्शन आंसर आ रहा है। बिल्कुल जी 2015 बिल्कुल ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 16, नरिंजन तस्नीम ने मोनालिजा नावल किस भाषा में लिखा सी। ए ऑप्शन हिंदी, बी ऑप्शन उर्दू, सी ऑप्शन अंग्रेजी, डी ऑप्शन पंजाबी। मतलब कि राजपाल जी फिर अपना बर्थडे सेम है। मैनू भी पात्र साहब का कदी नहीं भुलदा अवार्ड। 2015 पिछले ठीक है, तो 16 नंबर के लिए बी ऑप्शन मोस्टली उर्दू आंसर आ रहा जी, बिल्कुल ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 17 के वल वधदे हां जी, क्वेश्चन नंबर 17, नरिंजन तस्नीम का ईश्वर चित्रकार नाल संबंधित केड़ा नावल सी। ए ऑप्शन कसक, बी ऑप्शन त्रेड़ा ते रूप, सी ऑप्शन जुगां तो पर, डी ऑप्शन जदों सवेर होई। 17 के लिए सी ऑप्शन अनूप जी, रितु जी, खुशी जी, सोनी जी, सबदार है जी, सुखजीत जी, बी ऑप्शन दे वल जा रही है, बाकी सारे लगभग सी ऑप्शन दे वल। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है जी, जुगां तो पार, बाकी नोट डाउन करन जी। क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 18 जी, परछावें नावल का प्रकाशन साल दसो जी। क्वेश्चन नहीं लगता जी, किहड़ा क्वेश्चन नहीं लगता जी, सुन जी। क्वेश्चन नंबर 18, परछावें नावल का प्रकाशन
प्रकॉशन सॉल्व दसो जी। ऑलरेडी आंसर आ चुका है जी पिछले क्वेश्चन के, इस करके सब दा एकदम करेक्ट रहेगा 1966। बिल्कुल सही है जी। क्वेश्चन नंबर 19 दे वल वधदे हां जी। देखो इतने आंसर पाए नहीं, चलो कोई गल नहीं, वैसे भी आप मेन मकसद तो हुआ आंसर उत्ते कर ही दिता। क्वेश्चन नंबर 19, नरिंजन तस्नीम ने किस नावल विच फैंटेसी विधि की वरतों की है? ए ऑप्शन कसक, बी ऑप्शन परछावें, सी ऑप्शन त्रेड़ा ते रूप, डी ऑप्शन जदों सवेर होई। फैंटेसी विधि केड़े च वरती है जी? फैंटेसी की होंगे? फैंटेसी फैंटेसी बस कल्पना कह लो एक तरह की, कि अपने आप न बिल्कुल मतलब वह चीज़ा फील करता जो सोच रहा हों, कुछ उस तरह की, ठीक है जी। जहाँ कह लो ख्याली पुलाव पकाने, हिंदी आ हिंदी च हिंदी के मुहावरा है ना जी, हाँ पंजाबी ख्याली महल सारने, है ना, ठीक है जी। बिल्कुल ठीक है जी। 19 नंबर के लिए जिन्होंने भी बी ऑप्शन परछावें चूज़ किया जी, परछावें है जड़ा वो है जी, फैंटेसी मतलब कल्पना स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस, ठीक है जी। बिल्कुल मैंडे अरोड़ा जी, थैंक यू। क्वेश्चन नंबर पागलपंती तो नहीं कह सकते हैं जी जसेंद्र जी। क्वेश्चन नंबर 20, दिलजीत रोशी ते अमृता किस नावल दे पात्र हैं? ए ऑप्शन रेतचल, बी ऑप्शन परछावें, सी ऑप्शन कसक, डी ऑप्शन गवाचे अर्थ। बोली जी ये भी ठीक नहीं है, थोड़ा दो प्रेमियों की मुलाकात में वैसे हो भी सकता है, कोई जरूरी नहीं है, बट कल्पना कह सकते हो वो ज़्यादा बेटर है जी। हाँ जी ए ऑप्शन रेत छल आंसर आ रहे जी, सब का लगभग सारे ही रेत छल दे वल जा रहे हैं, तो बिल्कुल करेक्ट है जी रेत छल। क्वेश्चन नंबर इक्की जी उर्दू दे नावल, आ लो जी आ गए उस तरह के क्वेश्चन जिहड़े तुसीं पिछे जे पुछ रहे सी। उर्दू दे नावल शोगवार दे आधारित नरिंजन तस्नीम दा केड़ा नावल है? सत श्री अकाल जी वरिंदर जी। ऑप्शन है जी ए ऑप्शन कसक, बी ऑप्शन त्रेड़ा ते रूप, सी ऑप्शन जुगां तो पर, डी ऑप्शन जदों सवेर होई। आण दो जी आंसर क्वेश्चन नंबर 21 दे लई। 21 दा ए आंसर सारे असल च पहला ही आंसर आ गया। हाँ जी वही कह रहे हैं, दिने सुपने लैना कल्पना, ठीक है जी ए ऑप्शन कसब। क्वेश्चन नंबर 22, रमा रणधीर किस नावल के पात्र हैं? ए ऑप्शन रेतचल, बी ऑप्शन परछावें, सी ऑप्शन कसब, डी ऑप्शन गवाचे अर्थ। करो जी आंसर, रमा रणधीर किस नावल के पात्र हैं? 21 नंबर के लिए ए ऑप्शन सब का करैक्ट है, 22 के लिए सी ऑप्शन गुरप्रीत जी खुशी जी मनप्रीत जी का ए आ रहा, गगन जी बी ऑप्शन वीरपाल जी ए रमिंदर जी ए ऑप्शन, सी ऑप्शन मोस्टली आंसर आ रहा जी, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है जी। कसक दे पात्र ने रमा ते रणधीर। क्वेश्चन नंबर 23 दे वल वधदे हां जी, रेत शल दा प्रकाशन सॉल दसो। मैंडी जी ये भी कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि अगे भी क्वेश्चन चलते रहेंगे इदा। क्वेश्चन नंबर 23, रेत शल का प्रकाशन साल दसो। 1967, 1968, 1969, 1971, मोस्टली सी ते बी काफ़ी आंसर आ रहे जी रेत शल के प्रकाशन साल के लिए जी। हाँ जी सो रेत शल का प्रकाशन साल जिन्होंने भी चूज़ किया जी, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है जी 1969। क्वेश्चन नंबर 24, उर्दू दे नावल मोनालीजा ते आधारित नरिंजन तस्नीम दा केड़ा नावल है? ए ऑप्शन कसक, बी ऑप्शन त्रेड़ा ते रूप, सी ऑप्शन रेत छल, डी ऑप्शन जुगां तो पार। करो जी आंसर क्वेश्चन नंबर 24 दे लई। 1969 ठीक है जी पिछले लई सब दा। क्वेश्चन नंबर 24 दे लई सी आंसर आ रही जी सब दा, गुरप्रीत जी गगन जी शैल सुंदरा जी सुरेंद्र जी, लगभग शब्द ही सी ऑप्शन आ रहा जी रेत छल। बिल्कुल जी मोनालीजा रेत छल से आधारित है। क्वेश्चन नंबर 25,
हरमीत किस नावल का पात्र है? ए ऑप्शन रेतशल, बी ऑप्शन परछावें, सी ऑप्शन जुगां तों पर, डी ऑप्शन गवाचे अर्थ। हरजिंदर जी, आई थिंक तुसी अनूप जी हो कि आईडी चेंज कर ली शायद तक, इदा ही ना जी? हाँ जी, सी ऑप्शन लगभग शब्द आ रहा है जुगां तों पर। कैंसी मास्टर का ड्राउन की पॉसिबिलिटी हैगी कि नहीं? देखो जी, पॉसिबिलिटी सब नूं जस्ट होप है, सो उम्मीद ते तां दुनिया टिकी है, ये तां जस्ट पोस्टां दी गल है, ठीक है। अगले पल दा भी नहीं किसे नूं पता हुंदा, फिर भी उम्मीद तां बना के रख दी है, ठीक है। आपां भी उम्मीद रखिए। जुगां तों पार आंसर आ रहे जी, मोस्टली सी आ रहे। मैं तां वैसे नोट नहीं करिया, बट हो गया होएगा इतफाक दे नाल। बिल्कुल जी, जुगां तों पार सही है जी हरमीत। क्वेश्चन नंबर 26 दे वल वधदे हैं जी। नरिंजन तस्नीम ने चेतना प्रवाह जां अंदरूनी मन बचनी विधि किस नावल विच वरती है? ए ऑप्शन कसक, बी ऑप्शन त्रिणा ते रूप, सी ऑप्शन जुगां तों पार, डी ऑप्शन जदों सवेर होई। बिल्कुल जी, बोली जी ईश्वर चित्र दे जीवन दा गल्पी। हाँ जी, बी ऑप्शन त्रिणा ते रूप। सुखजीत जी सी ऑप्शन आंसर कर रहे, बाकी लगभग बी ऑप्शन त्रिणा ते रूप बिल्कुल करेक्ट है जी सब दा। त्रिणा ते रूप दे विच अंदरूनी मन बचने विधि का प्रयोग किया। क्वेश्चन नंबर 27, गवाचे अर्थ नावल का प्रकाशन साल दसो जी। गवाचे अर्थ नावल का प्रकाशन साल दसो, 1981, 1993, 1997, 1999। आण दो जी आंसर। 25 के लिए 3 ऑप्शन, यानी कि सी ऑप्शन 25 के लिए। राजपाल जी, वीडियो पीछे बहुत चल रही थोड़ी, इसका मतलब है 27 नंबर के लिए बी ऑप्शन लगभग शब्द आ रहा है जी, 1993। गवाचे अर्थ बी ऑप्शन 1993 बिल्कुल करेक्ट है जी, डी ऑप्शन दी स्ट्रीम च कनेक्शन। हाँ जी, सो बिल्कुल करेक्ट है जी, 27 दे लई 1993 गवाचे अर्थ दा प्रकाशन साल। क्वेश्चन नंबर 28 दे वल वधदे हां जी। जदों सवेर होई नावल दा सीक्वल किस नावल नूं मन्निया जा सकदा है? ए ऑप्शन त्रेड़ां ते रूप, बी ऑप्शन तलाश कोई सदीवी, सी ऑप्शन गवाचे अर्थ, डी ऑप्शन हनेरा होण तक। तमी सिंह जी, वेलकम जी, बहुत बहुत स्वागत है साढ़े चैनल पर। जिहड़े भी नवे वीटर ने चैनल में सबसक्राइब करके बैल आइकन दबाना ना भुलन जी। अच्छा, तुसी पूछ रहे थे डी ट्रिपल बी दी की तैयारी करनी है जी। देखो सिलेबस यही है, लगभग सेम ही सारा, बल्कि एडवांस है ये तो, क्योंकि उन्होंने पेपर है जोड़ा वो नैट लैवल का लगभग पाते हैं, ठीक है जी। सो पोस्ट ग्रैजुएशन लैवल का उन्होंने पाना पेपर, आपकी तैयारी रखो। मास्टर कैडर के नाल नाल थोड़ा जहा कुछ एडवांस तैयारी होर करनी पवेगी डी ट्रिपल एस बी दे लई। हाँ जी, बी ते सी ऑप्शन शब्द आ रहे जी, मोस्टली आंसर सी ऑप्शन गवाचे अर्थ बिल्कुल सही है जी, सी ऑप्शन जेडे भी चूज़ कर रहे। क्वेश्चन नंबर 29 दे वल वधदे हां जी। बलबीर किस नावल का पात्र है? ए ऑप्शन रेतशल, बी ऑप्शन परछावें, सी ऑप्शन कसक, डी ऑप्शन गवाचे अर्थ। करो जी चूज़। हाँ जी बलवीर, धन्यवाद, तुम मेरे नोट लगाते हो। थैंक यू जी तमी जी। वैसे मैं लगता तुम न्यू वीटर हो, या फिर होएगा भी कभी कमेंट्स नहीं करे इस करके शायद तक। सी ते डी ऑप्शन गवाचे अर्थ ते कसक दोवें ही आंसर आ रहे हैं, पर जिहड़े सी ऑप्शन दे वल जा रहे जिवें कि गगन जी, अच्छा गगन जी 28 नंबर लई सी कर रहे जी, 29 लई डी गलत हो गया जी। सीक्वल परिणाम उत्पन्न फल, देखो जी सीक्वल भी उस दा बनता जिहड़े दा पहला ही बैटर, मतलब कि कोई भी चीज़ हिट हो जाती वो सीक्वल आता, जिवें कि करोना 1 उस बाद करोना 2 आ गया। चलो अगे वधदे, क्वेश्चन नंबर 30, क्वेश्चन नंबर 30 दे वल वधदे जी।
डी है, 29 दिल्ली डी है, बलवीर कसक, 1 मिनट, हाँ जी हाँ जी डी है, कसक दे विच तां हो रहा जी। ठीक है जी, ठीक है जी, सॉरी जी, बाई मिस्टेक हो गया जी, इत्थे लिखिया भी मैं लगदा सी है, डी ऑप्शन ही आएगा जी, 29 लिए डी ऑप्शन करेक्ट है जी, नोट डाउन करो इसनों, कसक दे ऑलरेडी आप कर चुके हैं। ठीक है जी, सो गवाचे अर्थ। क्वेश्चन नंबर 30, नरिंजन तस्नीम नूं साहित्य अकादमी अवार्ड कदों मिलिया? ऑलरेडी ये क्वेश्चन भी आपां पिछे किसी होर क्वेश्चनां दे नाल कर चुके हैं। अमनदीप कौर जी वेलकम जी, सो ये भी नवे वीटर लगते हैं, जिहड़े भी नवे वीटर अपने चैनल ते चैनल नूं सबसक्राइब करके बैल आइकन दबाउणा ना भुल्लण जी। ओके जी, 30 नंबर दे लई 1999 लगभग शब्द आ रहा जी आंसर। ठीक है जी, 1999। ओके जी, क्वेश्चन नंबर 31, पंजाबी साहित्य अकादमी लुधियाना वालों धालीवाल पुरस्कार कदों मिलिया? नरिंजन तस्नीम नूं पंजाबी साहित्य अकादमी लुधियाना वालों धालीवाल पुरस्कार कदों मिलिया जी? वरिंदर जी रहिंदे जी हजे दो चार। ओके जी अमन जी, शायद तक काफ़ी दिनों बाद दिखे हो। ए ऑप्शन 1981, बी ऑप्शन 1993, सी ऑप्शन 1997, डी ऑप्शन 1999। सी ऑप्शन 1997 आंसर आ रहा है जी सब दा। हाँ जी, साहित्य अकादमी अवार्ड नहीं जी, ये है जी धालीवाल पुरस्कार। हाँ जी, सब दा लगभग डी ऑप्शन बी ऑप्शन मिक्स जी आंसर आ रहे जी। अच्छा जी, ठीक है जी, 1993 वाले करेक्ट है जी। क्वेश्चन नंबर 32 दे वल वधदे जी। ठीक है जी खुशी जी, क्वेश्चन नंबर 32, वैसे नींद नूंद तो कोई नहीं आती, 11-12 बजे तक जागते रहते सारे। ठीक है जी, ये तो गल्ला ने कि नींद आ जाती है, क्लास तो बाद भी 2 घंटे जागते होंगे सारे दे सारे। क्वेश्चन नंबर 32, कांता सिमी किस नावल के पात्र हैं? ए ऑप्शन त्रेड़ा ते रूप, बी ऑप्शन परछावें, सी ऑप्शन कसक, डी ऑप्शन गवाचे अर्थ। करो जी आंसर 32 नंबर के लिए। हाँ कोई विरले सो जाते होने, ए ऑप्शन आंसर आ रहा है जी। शैली जी, खुशी जी, नींद तो उड़ी पई है। मनजीत जी कह रहे हैं नींद तो उड़ी पई है जी, हिमाचल का 7वीं तो 12वीं सिलेबस नहीं, सॉरी जी मैसेज तो पूरा पढ़िया नहीं गया। हाँ जी, मोस्टली आंसर ये किया जा रहा है, त्रेड़ा ते रूप, बिल्कुल करेक्ट है जी शब्द, त्रेड़ा ते रूप। हाँ जी, चलो क्वेश्चन लगभग ओवर हो गया, डेथ ईयर दस दो जी नरिंजन तस्नीम का। हाँ जी, मौत दा साल दस दो नरिंजन तस्नीम दा, इतने क्वेश्चन तो नहीं पाया, वैसे शुरू च पहला क्वेश्चन हो भी गया जी। थैंक यू सो मच सब का, बहुत बहुत धन्यवाद जी। अज की क्लास के इतने इन्ने ही क्वेश्चन, सुमन जी 2019 आंसर कर रहे। ठीक है जी, 2019 बिल्कुल करेक्ट है जी, शुरू च वैसे आपां काल वाला कर लिया सी। थैंक यू सो मच सब का, बहुत बहुत धन्यवाद जी। हाँ जी, मिलते हैं कल नूं, जाते जाते वीडियो में लाइक तो शेयर जरूर करते जाना जी, मोटिवेशन दे लई। मिलते हैं कल नूं ठीक 9:30 बजे, तद तक लई बाय बाय एंड टेक केयर जी। अपने टॉपिक जिहड़े कहानीकार जिहड़ा चल रहा सी रिविजन क्लास वाला टॉपिक, ठीक है जी, उही चलेगा, उही 5 कहानीकार होणगे जी। चलो जी, मिलते हैं कल नूं, तद तक लई बाय बाय एंड टेक केयर जी, थैंक यू अगेन सब दा, थैंक यू जी।